हरिओम हरिओम हरिओम। हमारी भारतीय संस्कृति के अंदर आलती पालती मार के जमीन पे बैठ के भोजन करने की प्रथा है। पाश्चात्य देशों के अंदर खड़े खड़े भोजन किया जाता है। हम भारतीय संस्कृति में जब बैठ के भोजन करते हैं, इसके पीछे एक बहुत बड़ा लॉजिक है। हमारे शरीर के अंदर खून चल रहा है, खून का दौरा चल रहा है, प्राण शक्ति के माध्यम से शरीर चलता है। जैसे ही हम आलती पालती मार के बैठते हैं, नीचे का खून का दौरा कम हो जाता है। ये सारे खून का दौरा ऊपर पेट की तरफ आ जाता है, मतलब भोजन जल्दी हाजम होता है। अगर हम खड़े खड़े भोजन करते हैं तो खून का दौरा नीचे से ऊपर तक पूरे शरीर में चलता है, भोजन हाजम होने में देरी होती है, नुकसान होता है। बैठ के भोजन करें। तो पहली गलती, हंगरलेस ईटिंग, बिना भूख के खाना। दूसरी गलती, ओवर ईटिंग, मात्रा में ज्यादा खाना। अब मैं कैसे बताऊं कि आप कितना कितना खाओ? सभी की भूख अलग, सभी की उम्र अलग, सभी की कार्यशैली अलग, सभी का मनोबल अलग। बी योर ओन डॉक्टर। आपका बताने वाला आपके अंदर, आपने कितना खाना है, तो उसके लिए क्या पैमाना है, वो भी आपके अंदर, कोई बताने वाला नहीं। आज आप यहां से जान के जाएंगे कि आपने कितना खाना है। यहां पर जो भी बातें बताई जाएंगी, कुछ बातें आपको करने में आसान लगेंगी, कुछ मुश्किल लगेंगी, कुछ से आप सहमत होंगे, कुछ से असहमत होंगे। सहमत हो या ना हो, लेकिन आज जो कहानी के माध्यम से आपको बताऊंगा कि आपने कितना खाना है, आज का दिन डायरी में नोट कर लेना। जितने वर्ष भी हम जिएंगे नहीं भूलोगे, जब भी भोजन करोगे नहीं भूलोगे। आपके अंदर से आवाज आएगी कि अब मैं उस दिन वहां पर बैठा था और मेरे को बताया गया था कि इतना खाना है, मेरे को यहां बंद कर देना चाहिए। आप करो या ना करो, आप स्वतंत्र हैं, हाथ कोई नहीं पकड़ेगा। आइए बहुत ध्यान से इस कहानी को सुनेंगे, प्लीज कंसंट्रेट। हम मुंह से चबा चबा के भोजन करते हैं और हमारे पाचन तंत्र के अंदर भोजन चलते चलते हाजम होता है। गुदा द्वार के द्वारा मल बाहर निकल जाता है। भोजन को रोकने के लिए एक ही जगह है हमारे शरीर के अंदर, हमारा अमाशय, स्टमक, मैदा, जिसके अंदर भोजन 5-6 घंटे के लिए रुकता है और हाजमे का काम चलता है। वो हमारे शरीर के अंदर एक थैली नुमा पड़ा हुआ है, गुब्बारे नुमा। अगर उसके अंदर भोजन आ जाए वो फैल जाता है। 5-6 घंटे के बाद भोजन उससे नीचे चला जाता है और वो सिकुड़ जाता है। मान लीजिए अब हम सब खाली पेट हैं और हमारा अमाशय सिकुड़ा हुआ है। इसके सिकुड़े हुए की भी अवस्था में इसके अंदर कुछ शुद्ध वायु है। अब हमें भूख है, हम चबा चबा के भोजन ले रहे हैं। जैसे ही हमारा अमाशय आधा भर जाएगा तो हमें वहां से कुछ वायु अपना स्थान छोड़ेगी जो उसके अंदर थी। वो वायु हमारे मुंह में आएगी, उसको हम कहेंगे तृप्ति डकार। उस तृप्ति डकार के माध्यम से हमारा अमाशय ये कहता है कि और मत खाओ। मैं आधा भर गया, आधा भर गया, और मत खाओ। क्यों तो और मत खाओ? अमाशय कहता है कि मैं आधा तो भर गया भोजन से, अब 1/4 हिस्सा इस भोजन को हाजम करने के लिए पाचक रस निकलेंगे, डाइजेस्टिव जूसेस, गैस्ट्रिक जूसेस निकलेंगे जो भोजन को हाजम करने में मदद करेंगे। कुछ जगह उसके लिए चाहिए। फिर अमाशय कहता है 1/4 हिस्सा खाली चाहिए, क्योंकि उसके अंदर मंथन क्रिया होएगी। मटके को पूरा दही का भर लें तो बुलो नहीं सकते, मुंह को पूरा पानी का भर लें तो कुरला
नहीं कर सकते। किसी भी क्रिया को चलाने के लिए खाली जगह परम आवश्यक है। तो हम तो उस तृप्ति ढकार के बारे में कुछ नहीं जानते, हमें किसी ने कुछ बताया नहीं, हम भोजन लेना बंद नहीं करते। हमें लगता है अभी तो थोड़ा ही खाया है। काम धंधा हम कुछ करते नहीं, या तो मोबाइल पे काम करते हैं, या कंप्यूटर पे काम करते हैं, या पेन से काम करते हैं, कस्सी से काम नहीं करते। तो पहले वाले लोगों जैसी भूख हमें नहीं लग सकती, पहले जैसे काम अब नहीं रहे। तो हम सोचते हैं बहुत कम खाया है, इससे क्या बनेगा, और खाओ। हम और खाते हैं, जब और खाते हैं तो आमाशय पूरा भर जाता है। जब पूरा भर जाता है, जो थोड़ी बहुत वायु उसके अंदर रह गई होती है वो फिर हमारे मुंह में आती है। उसको हम क्या कहेंगे? पूरण डकार। पहले कौन सी डकार आई? तृप्ति डकार। अब कौन सी आ रही है? पूरण डकार। उस पूरण डकार के माध्यम से हमारा आमाशय जी कहता है कि अब मैं पूरा भर गया। मैंने तेरे को पहले ही चेतावनी दे दी थी कि और मत खा, तुमने मेरी बात नहीं मानी, अब मैं तेरी कोई मदद नहीं कर सकती। अब उस भोजन को हाजम करने के लिए जो पाचक रस तेजाब निकलने थे वो फिर भी निकलेंगे, वो शरीर का नियम है। और जब वो निकलेंगे उनको जाने के लिए जगह आमाशय में मिलेगी नहीं, वो ऊपर पड़े रहेंगे फूड पाइप में। तो फिर व्यक्ति क्या कहेगा? मेरे तेजाब बनता है, मेरे यहाँ जलन होती है। भाई तेजाब तो उसके भी बनता है जिसके जलन नहीं होती, लेकिन उसका तेजाब पाचक रस ठीक जगह पे पड़ा है, यहाँ उसको रखने का प्रबंध है, और आपका तेजाब गलत जगह पे पड़ा है। ये कहानी है, और कहानी अभी अधूरी है, पूरी सुनिए फिर क्या होगा। फिर आमाशय रूपी डिब्बे में भोजन को पैक कर दिया गया। क्यों? उसको जगह नहीं मिलती हिलने के लिए, उसके अंदर मैकेनिकल एक्शन नहीं हो सकता, मंथन क्रिया नहीं हो सकती, उसको तेजाब नहीं मिलते गलने के लिए, हाजम होने के लिए प्रबंध नहीं है उसको। तो अगर भोजन को पैक कर दिया जाए, मेरी माताएं बहनें जानती हैं कि अगर लंच बॉक्स में भोजन पैक करके भेज दें, किसी कारणवश वहाँ पर ना खाया जाए, शाम को वापस आ जाए, तो उसको दोबारा से खा सकते हैं? नहीं खा सकते। क्यों नहीं खा सकते? भोजन पैक हो गया। पैक होने के बाद क्या होगा? भोजन सड़ेगा। भोजन सड़ेगा तो क्या आएगा? खुशबू आएगी? नहीं आएगी। भोजन सड़ेगा तो क्या बनेगा? भोजन सड़ेगा तो गैस बनेगी। कुछ गैस नीचे से निकलती है, उसका भी हम अनुभव करते हैं। कुछ गैस ऊपर से पास होती है, ऊपर से निकलती। जो ऊपर से निकलेगी, रास्ते में क्या पड़ा हुआ है? तेजाब। वो गैस और तेजाब मिलके हमारे मुंह में आएंगे, उसको हम क्या कहेंगे? खट्टे डकार। खाए गुलाब जामुन, आने चाहिए मीठे डकार, आ रहे हैं खट्टे डकार। क्यों? ऐ मानव, तू सोच सोच और फिर सोच, तेरे रोग का कारण क्या है? रोग का कारण क्या है? तृप्ति डकार के ऊपर भोजन बंद ना करना। और रोग का इलाज क्या किया जाता है? मेरे को कोई हाजमे का चूरन दे दो, मेरे को कोई लक्कड़ तोड़, पत्थर तोड़, कोई एंटासिड की गोली दे दो। यहाँ पर कोई चूरन नहीं बेचा जाता। इसीलिए मेरे गुरुदेव जी ने इस विद्या को निःशुल्क रखा। 60 वर्ष तक इन्हीं पार्कों के अंदर सेवा की इसी तरीके से। कभी आज तक कोई चूरन, कोई च्यवनप्राश, कोई औषधि नहीं बनाई। जरूरत ही नहीं है। सच्चाई है। अगर आपने मिल चलानी है, व्यापार चलाना है, फैक्ट्री चलानी है, जो मर्जी बनाओ। आपकी केमिस्ट शॉप या तो आपकी रसोई है, या आपकी सब्जी की दुकान है, या फल की दुकान है, और कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है। कोई चूरन नहीं बेचा जाता। व्यक्ति क्या कहता है? व्यक्ति चाहता है
कि मैं जो खाना चाहता हूं वो खा लूं, जितना खाना चाहता हूं उतना खा लूं, मेरे को कोई चूरन दे दो, मेरे को कोई गोली दे दो कि मेरा काम चल जाए। ऐसा शॉर्टकट रास्ता यहां पर कोई नहीं। वर्ल्ड के अंदर 80% लोग गैस और तेजाब से पीड़ित हैं। अगर व्यक्ति तृप्ति डकार के ऊपर खाना बंद कर दे तो जिंदगी में कभी गैस तेजाब नहीं बनेगा। ये बात नोट कर लेना आज के बाद। अगर व्यक्ति तृप्ति डकार के ऊपर खाना बंद नहीं करेगा तो गैस और तेजाब हमारा पीछा नहीं छोड़ेगा, सारी उम्र दवाई खानी पड़ेगी। अब वो दवाइयाँ क्या क्या नुकसान करती हैं वो आगे की बात है। तो हमने 3 किस्म की डकारों के बारे में जाना। एक चौथी किस्म की डकार होती है। जब हम भोजन कर लेते हैं, भोजन किए हुए जब 5-6 घंटे हो जाते हैं तो शरीर का ये नियम है कि भोजन हाजम हो या ना हो उसको आमाशय से नीचे निकलना पड़ता है। कुछ ऐसे गृष्ट पदार्थ, दालें, पनीर वगैरह जो आमाशय में हाजम नहीं हो पाते वो नीचे डोडिनम में जाते हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन में जाते हैं, वहाँ उसको बाइल पित्त मिलता है, उसके द्वारा फिर आगे हाजमे का काम चलता है। 5-6 घंटे के बाद हमारा आमाशय खाली हो जाता है। 5-6 घंटे के बाद जब वो खाली होगा वो फिर सिकुड़ेगा, तो सिकुड़ेगा तो उसमें से वायु बाहर आएगी। तो 6 घंटे बाद भोजन के फिर एक डकार आएगी, उसको हम कहते हैं भूख डकार। उस भूख डकार की एक पहचान होती है। वो जब डकार आएगी शरीर के अंदर एक हल्केपन का अनुभव होगा। उस डकार की कोई गंध नहीं होती, उस डकार का कोई स्वाद नहीं होता। खट्टे डकारों का स्वाद होता है, जैसा भोजन करते हैं वैसा ही स्वाद मुंह में आता है डकार के साथ। उस डकार के अंदर कोई स्वाद नहीं होता, उसको हम कहेंगे भूख डकार। तो ये भोजन के 5-6 घंटे के बाद आएगी। तो भूख डकार का मतलब ये नहीं कि अब हमें भूख लगी और खा लो। आमाशय ये कहता है कि आपने मेरे को जो काम दिया था वो मैंने अभी अभी पूरा किया है, अब मेरे को 1-2 घंटे का आराम चाहिए, उसके बाद आप खाना, तो मैं काम के लिए तैयार हो जाऊंगा। तो ये सारा जोड़ के लगभग 8 घंटे बनते हैं स्वस्थ व्यक्ति के लिए। जिसका हाजमा ठीक नहीं उसको 10-12 घंटे भी लग सकते हैं। इसीलिए हिंदुस्तान की सभी भाषाओं में कहा जाता है जो दिन में 1 दफ़ा खाएगा वो योगी, जो 2 दफ़ा खाएगा वो भोगी, और जो 3 दफ़ा खाएगा वो रोगी। क्या खाएगा? अनाज, फल सब्जियों की बात नहीं करता। अनाज दिन में जो 3 दफ़ा खाएगा उसको रोगी होना है। मानव जब इस पृथ्वी पे आया उसने भगवान से प्रार्थना की कि मेरे को इस पृथ्वी पे भेज रहे हो, 2 वक्त की रोटी दे देना। 2 वक्त की रोटी मांग के आया था, यहाँ पर आके 3-3, 4-4 वक्त की रोटी खाने लग गया, नजायज कब्जा कर लिया। किसी जमीन पे नजायज कब्जा करेंगे तो बुलडोजर आता है, अगर नजायज कब्जा ही नहीं करेंगे तो बुलडोजर कहाँ से? अगर 2 दफ़ा से ज़्यादा अनाज खाएंगे तो बीमारी आएगी, रोक नहीं सकता कोई, छोड़ना पड़ेगा। हम तो नाश्ता करेंगे, पूरी परांठी का नाश्ता करेंगे, छोले भटूरे का नाश्ता करेंगे, नाश्ता नाश कर देता है। मैं ये नहीं कहता नाश्ता ना करो, मैं ये नहीं कहता भूखे रहो, नाश्ता दूंगा, बहुत बढ़िया दूंगा। तो खाने पीने का पूरा तरीका सुबह से शाम तक अगले इससे आगे बताऊंगा। अभी हम डकारों की बात कर रहे हैं। हमने 4 तरह की डकारों की बात की। 2 तरह की डकारें हर स्वस्थ व्यक्ति को आनी चाहिए। वो कौन कौन सी है? तृप्ति डकार और भूख डकार। और 2 तरह की डकारें किसी को नहीं आनी चाहिए। वो कौन कौन सी हैं? पूरन डकार, खट्टे डकार। अब सवाल पैदा होता है कि 2 तरह की डकारें हर स्वस्थ व्यक्ति को आनी चाहिए। कुछ लोग ऐसे मिलेंगे कहेंगे हमें तो तृप्ति डकार ही नहीं आती। क्यों नहीं आती? देखिए,
जैसे हम अंदर के कपड़े पहनते हैं जिसमें अंडरवियर बोलते हैं, उसके अंदर इलास्टिक होती है। अगर उस इलास्टिक को खींच के टांग दिया जाए और 1 महीना खींच के ही रखें तो 1 महीने बाद उसकी लचक खत्म हो जाएगी। क्यों? क्योंकि उसको हमने रेस्ट देना बंद कर दिया। ठीक ऐसे ही जब हम दिन में 3-3, 4-4 दफ़ा अनाज खाते हैं, एक डब्बा डाइनिंग टेबल पे पड़ा होता है, एक फ्रिज पे पड़ा होता है, एक इस हाथ से खाते हैं, एक इस हाथ से खाते हैं, लंचिंग एंड मंचिंग ऑल द टाइम, तो क्या होगा? अमाशय को आराम ही नहीं मिलेगा। जब अमाशय को आराम ही नहीं मिलेगा तो वो सुकड़ेगा ही नहीं। रात को हम सो जाते हैं, मेरी बहनें कहती हैं खाना खा लो, काम निपटा दो। काम तो निपट गया लेकिन अंदर का काम शुरू हो गया। रात को हम सो रहे होते हैं और हमारा अमाशय चल रहा होता है। सुबह तक वो अभी अपना काम उसने पूरा नहीं किया होता, उससे पहले उसको पूरी पराठा और खिला दिया जाता है। तो जब उसको आराम ही नहीं मिलेगा, अमाशय सुकड़ेगा ही नहीं, वो हर टाइम खींचा ही रहेगा, तो उसकी लचक खत्म हो जाएगी और हमें तृप्ति डकार आनी बंद हो जाती है। खाने पीने के कुछ असूल बताऊंगा। जब आप उस तरीके से खाना शुरू करेंगे, भूखा नहीं रखूंगा, 2 दफ़ा से ज़्यादा खा भी नहीं सकते, ये भी एक सच्चाई है। अनाज 2 नाश्ते दूंगा, उसमें फल ले सकते हैं, कच्ची सब्जियां ले सकते हैं, फलों के रस ले सकते हैं, कच्ची सब्जियों के रस से ले सकते हैं, पेठे का रस ले सकते हैं। इस तरह का आपको कुछ प्रोग्राम दूंगा। जब आप ऐसे चलना शुरू करेंगे, और सबसे चमत्कारिक मैं पहले बता चुका हूं, पेट की पट्टी, ये पेट की पट्टी लगाएंगे तो फिर आप देखेंगे कि आपको डकार ज़्यादा दोबारा से आनी शुरू हो जाएगी। जिनको डकार नहीं आती उनको डकार दोबारा से आनी शुरू हो जाएगी। तो 2 तरह की डकारें हर तंदुरुस्त व्यक्ति को आनी चाहिए। तृप्ति डकार क्यों नहीं आती मैं बता चुका हूं। अब पूर्ण डकार, जो भूख डकार है, वो क्यों नहीं आती? आप सब्जी बना रहे हैं, नीचे गैस लगा रखी है, कभी उसमें सब्जी डाल देते हैं, कभी थोड़ी देर बाद कुछ दूसरी सब्जी डाल देते हैं, फिर थोड़ी देर बाद उसमें बर्फ़ डाल देते हैं, थोड़ी देर बाद उसमें पानी डाल देते हैं, तो क्या बनेगा? कुछ समझ में ही नहीं आएगा कि आपने क्या बनाया, और कुछ नहीं बनने वाला और उससे कोई लाभ नहीं मिलने वाला। ऐसे ही हम एक दफ़ा भोजन करने के बाद जब शरीर को 5-6 घंटे तक का आराम नहीं देते, अमाशय को खाली ही नहीं होने देते, उससे पहले कोई दूसरा भोजन डाल देते हैं, तो भूख डकार आ ही नहीं सकती। तो इस कहानी के माध्यम से हमने जाना कि हम कितना खाएं। अधिक जानकारी के लिए हमारी पुस्तकों इत्यादि का अध्ययन करें एवं परामर्श हेतु प्रत्येक रविवार प्रातः 7 बजे से 10 बजे तक हमारी निशुल्क कक्षा में भाग लें। निशुल्क शिविरों के आयोजन करवाने हेतु एवं अन्य सामग्री, पेट की पट्टी, DVD, MP3, एनीमा, स्पाइनल बाथ टब इत्यादि के लिए संपर्क करें।